जय श्री कृष्ण दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिषेक आज आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube चैनल अभिषेक योगी पे। दोस्तों, आज मैं एक नया कॉमन सा टॉपिक लेके आया हूं जिसका नाम है जिसको हम कहते हैं कि पॉपिंग साउंड या किसी भी तरह की लाइक क्रैकलिंग और नॉकिंग साउंड जो आपकी बॉडी जॉइंट्स में से मतलब नी में से आती है या एंकल में से आती है। किसी भी तरह की नॉकिंग साउंड आपके उसमें से जॉइंट्स में से आती है, बॉडी जॉइंट्स में से। तो हम इसका बात करेंगे कि इसका कारण क्या होता है, किस वजह से ये आती है और मतलब कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, आप कोई भी एक्टिविटी करते हो, लाइक आपने कुछ भी किसी भी तरह की एक्टिविटी करी, आप खड़े होके बैठे या सोफे पे बैठे या किसी भी तरह की आप एक्सरसाइज या जॉइंट मूवमेंट कर रहे हो, तो उसमें क्या होता है कि आपकी बॉडी में से एक कट कट की आवाज़ आती है। किसी को कम आती है, किसी को ज़्यादा आती है। तो ये किस वजह से आती है, इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही कारण है दोस्तों। इसका कारण है कैल्शियम की कमी आपके बॉडी में हो चुकी है। तो कैल्शियम की कमी की वजह से ही ये आवाज़ें आती हैं। और इसको कैसे पूरा किया जाए, आपको इसका ध्यान रखना है कि एक कैल्शियम की कमी पूरी करने के लिए आपको लेना है चूना। लेकिन इसको बड़े ध्यान से आपको उपयोग में लाना है। चूना आपको ये किसी भी पान की दुकान पे मिल जाएगा। आप उनसे बोल सकते हो, आपको चूना की एक ट्यूब आती है, इतनी बड़ी ट्यूब होती है, वो आपको वो ट्यूब दे देंगे। वो लगभग 1 या 2 रुपए की आती है। वो आप ले सकते हैं। एक बार उनसे कंफर्म भी कर ले कि उसको पत्थर वाला है ना ये, ऐसे वो पूछ सकते हो आप कि पत्थर वाला चूना है, तो आपको पत्थर वाला ही लेना है, वही काम करेगा इसमें। तो कैल्शियम की कमी पूरी करने के लिए आपको दोस्तों वो लगभग गेहूं के दाने के बराबर है, इससे ज़्यादा आपको बिल्कुल नहीं लेना है। ये बड़ा ध्यान से सुनना है कि कितना लेना है। गेहूं के दाने के बिल्कुल बराबर, आप उससे कम जरूर ले सकते हैं पर ज़्यादा नहीं लेना, गेहूं के दाने के बराबर ही लेना है। उसको आप लगभग 100 ग्राम दही में मिला के अच्छे से मिला लें उसको, और फिर उसके बाद आप उसको खा लें। सुबह सुबह खाली पेट इसको खाना है। उसके आधे घंटे तक आप कुछ नहीं लेना, कुछ खाना पीना मत। उसके बाद अपना नॉर्मल ब्रेकफास्ट वगैरह सब कर सकते हैं आप। तो खाली पेट ये खाना है आपको। और इससे क्या होएगा कि 10-15 दिन में आप धीरे धीरे, 10-15-20 दिन भी लग जाते हैं किसी को जिसके ज़्यादा होती है, ये जो नॉकिंग साउंड होती है ये बिल्कुल बंद हो जाती है। और धीरे धीरे करके आपकी कैल्शियम की कमी भी ये पूरी कर देगा। और दोस्तों, इसमें एक बात और ध्यान रखनी है, आप इसको 2.5 से 3 महीने से ज़्यादा तो बिल्कुल भी ना ले, इससे कम जरूर ले। वैसे इसमें ज़रूरत पड़ती नहीं है, 15-20 दिनों में आपकी नॉकिंग साउंड बंद हो जाएगी। बाकी आप 15-20 दिन और खा सकते हैं जिससे आपकी कैल्शियम की और पूर्ति हो जाए। इससे ज़्यादा लेने की कोई इसमें ज़रूरत नहीं है, ना ही कोई आवश्यकता है कि और ले। और इसमें बस यही ध्यान रखना है कि आपको ये उन लोगों को नहीं लेना है जिसको पहले से ही कैल्शियम की अधिकता है, यानी जिनको पहले से ही पथरी है गोल ब्लैडर में और किडनी में, या किसी भी तरह की और कोई पथरी है, तो उनको ये नहीं लेना है। और बस इसमें यही ध्यान रखना है कि गेहूं के दाने के बराबर ही लेना है। इसमें मैं बहुत जोर दे के कह रहा हूँ क्योंकि आपको इससे ज़्यादा नहीं लेना है, ये भी नुकसानदायक है। दोस्तों, अगर आपका इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है, आप हमसे पूछ सकते हैं, कमेंट में डाल के पूछ सकते हैं, लिख के। और नहीं तो इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हैं। मैं जल्दी से जल्दी कोशिश करूँगा आपका रिप्लाई करने की। आज हम टॉपिक यहीं ख़त्म करते हैं। जय श्री कृष्ण।